हेलो गाइस, तो हम हो गए हैं तैयार और मैं और विपिन आज फंक्शन ऑर्गेनाइज करेंगे। स्कूल में हो रहा है फंक्शन, तीज का फंक्शन। आप विपिन से सुन लीजिए, विपिन क्या कह रहे हैं। बस रेडी है, कुर्ते पजामे पहन लिए, चलते हैं हम। आपकी भी कोई परफॉर्मेंस है विपिन सर? नहीं, अपनी तो इस बार तो नहीं है। अच्छा, वैसे विपिन हर साल कुछ ना कुछ प्रोग्राम देते हैं अपनी तरफ से, लेकिन इस बार शायद उनका मन नहीं था, तो अब हो चुके हम तैयार और मिलते हैं ऐसे फंक्शन में। तब तक के लिए हेलो गाइस। हेलो। मैं और विपिन आज के मेन होस्ट, और हम आपको आज दिखाएंगे स्कूल में होने वाले तीज फंक्शन को। विपिन मेन होस्ट विपिन है और मैं इसका को होस्ट हूँ। यहाँ पे
गाइस बहुत सारे बच्चे फोटो करवा रहे हैं। कैसा लग रहा है बच्चों? तुम्हारा डांस हो गया? अच्छा ठीक है, ब्लॉग में देखना जरूर आया होगा। तो डियर यहाँ पे हो रहा है कुछ लंच ब्रेक का टाइम और परफॉर्मेंस थोड़ी देर के लिए रुक गई है। यहाँ पे लंच वाले भैया आए हैं समोसे लेके। विपिन सर भी डिस्कस कर रहे हैं कहीं और बच्चे अपनी फ़ोटो खींचने में बिजी। हेलो दोस्तों, तो ये स्टेज बिल्कुल हो गया है खाली, सारे बच्चे चले गए अपने अपने घरों। और हेलो गाइस, तो आज का प्रोग्राम यहाँ पर समाप्त होता है और सारे बच्चे अपने अपने घरों को चले गए हैं और हम भी अपने घर को चलते हैं। इस तरह से था उसका प्रोग्राम और लास्ट में मिली हमारे दोस्त से मिस्टर विपिन बिष्ट, जिनकी आज पूरी कृपा रही इस प्रोग्राम को। अब चलेगी पार्टी घर जाके, और पार्टी चलेगी घर जाके।